फ्रेंड्स, मेरे किचन में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं हूं मामुनी और आज मैं बनाऊंगी बंगाली स्टाइल में शुक्तो। ये शुक्तो बंगाल की फेमस रेसिपी से एक है। तो मैं स्पेशली वेज खाने वालों के लिए ये रेसिपी बना रही हूँ, लेकिन नॉन वेज खाने वालों को भी ये रेसिपी अच्छी लगेगी। ये शुक्तो बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, तो इसे आप जरूर अपने घर में ट्राई करिए। मैं आशा करती हूँ ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स, मेरे इस वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज मेरे वीडियो को आप लाइक करें और इसी तरह मेरे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के शुक्तो की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। शुक्तो बनाने के लिए हमें चाहिए एक मीडियम साइज का कच्चा केला बड़ी कटी हुई, 2 मीडियम साइज का आलू बड़ी कटी हुई, 4 करमल बड़ी कटी हुई, 4 ड्रमस्टिक बड़ी कटी हुई, 2 स्मॉल साइज का करेला बड़ी कटी हुई। इस सारी सब्जी को मैं छील के अच्छे से धो लिया और सारी सब्जी को मैं एक साइज में काट लिया। मैंने लिया है 1 टेबल स्पून सरसों को मैं अच्छे से पीस के 1 कप पानी में उसे अच्छे से छान लिया। मैंने लिया है 8 से 10 बड़ी, ये ऑप्शनल है। 1 कप दूध, 1 टेबल स्पून मेथी, 2 टेबल स्पून घी, 1 टेबल स्पून शुगर, 1 सूखी हुई लाल मिर्च, 2 तेजपत्ता, 2 टीस्पून हल्दी, 4 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल, नमक मैं लूंगी स्वाद अनुसार और मैं थोड़ा सा गर्म पानी यूज करूंगी इस करेला और कच्चे केला को वॉश करने के लिए। तो पहले मैं ये जो कच्चा केला है इसमें थोड़ा सा हल्दी दे दूंगी 1 टीस्पून, और ये जो करेला है उसमें भी 1 टीस्पून हल्दी दे दूंगी। इसमें थोड़ा सा नमक दे दूंगी, इस करेला में भी थोड़ा सा नमक दे दूंगी और इसे मैं गर्म पानी देके अच्छे से धो लूंगी। इसमें ये जो कच्चे केले का कश है वो निकल जाएगा और ये करेले का कड़वापन भी निकल जाएगा। तो मैं इस तरह 2 मिनट ऐसे ही इसे गर्म पानी में इसे डुबो के रख दूंगी और इसे मैं 2 मिनट बाद निकल लूंगी। 2 मिनट हो चुकी है, अब मैं इसको पानी से निकल लूंगी। ये देखिए, इन दोनों सब्जी को मैं गर्म पानी से निकाली। अब चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में। सबसे पहले मैं गैस ऑन करके पैन गरम कर लूंगी। पैन को गरम होते ही इसमें मैं तेल दे दूंगी। पैन जो है वो गरम हो गई है, अब मैं इसमें तेल दे दूंगी 1 टेबल स्पून। तेल को गरम होते ही उसमें मैं ये बड़ी दे दूंगी। तेल जो है वो गरम हो गई है, अब मैं इसमें ये बड़ी दे दूंगी और इसे कुछ मिनट के लिए लाल लाल होने तक मैं इसको फ्राई कर लूँगी। गैस को मैं मीडियम फ्लेम पे कर दूंगी ताकि ये बड़ी जल ना जाए और मैं इसे लाल लाल करके फ्राई कर लूँगी। ये देखिए, बड़ी का कलर जो है वो चेंज हो गई है। इसे और नहीं फ्राई करना है, इसे अब मैं बर्तन में निकाल लूँगी। ये देखिए, बड़ी जो है वो फ्राई हो गई है। अब मैं इसे अलग रख दूंगी और फिर इसमें मैं और थोड़ा सा तेल दे दूंगी और एक एक करके मैं सारी सब्जियों को इसमें फ्राई कर लूंगी। मैं सारी सब्जियों को हल्के से फ्राई कर लूंगी, ज़्यादा नहीं फ्राई करेंगे। तो मैं अब कच्चे केले को फ्राई कर रही हूँ। मैं सारी सब्जियों को अलग अलग करके फ्राई कर लूँगी। सिर्फ ड्रमस्टिक को फ्राई नहीं करना है क्योंकि वो जल्दी जल्दी पक जाता है, इसलिए उसे फ्राई नहीं करना है। गैस को आप मीडियम फ्लेम पे ही रखें ताकि ये सब्जी जल ना जाए। ये देखिए, कच्चा केला जो है वो फ्राई हो चुकी है, इसको और नहीं फ्राई करना है। इसको मैं निकल लूँगी तेल छान के। उसी पैन में मैं ये आलू को फ्राई कर लूँगी। आलू को भी मैं हल्के से फ्राई कर लूँगी, इसे ज़्यादा नहीं फ्राई करनी है। सभी सब्जियों को हल्के से फ्राई करनी है। ये देखिए, आलू भी फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसे प्लेट में निकल लूँगी। एक करमल को फ्राई कर लूँगी। करमल को एकदम हल्का सा फ्राई करना है क्योंकि ये भी जल्दी जल्दी पक जाता है, इसलिए मैं इसे पहले ही निकल लिया। मैं और थोड़ा सा तेल दे दूँगी और उसमें मैं ये करेला को फ्राई कर लूँगी। मेरा जो करेला है वो भी फ्राई हो गई है, अब मैं इसे भी निकल लूँगी प्लेट में। सारी सब्जियों को मैं फ्राई कर लिया, सिर्फ ये जो ड्रमस्टिक है उसको नहीं फ्राई करनी है क्योंकि ये जल्दी जल्दी पक जाता है। इसी पैन में मैं ऑयल दे दूँगी। अब मैं इसमें ये जो लाल मिर्च है इसे तोड़ के दे दूँगी और ये जो दोनों तेजपत्ता लिया था इसे भी तोड़ के दे दूँगी और ये जो मेथी है वो भी दे दूंगी और गैस को लो फ्लेम पे कुछ सेकंड के लिए इसे मैं भून लूँगी ताकि मेथी जो है वो जल ना जाए। अब मैं इसमें सारी सब्जियों को दे दूंगी एक एक करके और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
और ये जो ड्रम स्टिक है वो भी दे दूंगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी। फिर इसमें मैं 2 टीस्पून हल्दी दे दूंगी और इसे मिक्स कर लूंगी। करमल को मैं थोड़ी देर बाद दे दूंगी क्योंकि करमल जो है वो जल्दी जल्दी पक जाता है, इसलिए मैं करमल को लास्ट में दे दूंगी। अब मैं ये जो सरसों को पीस के मैं पानी निकाल लिया था छान के वो दे दूंगी। मैं 1 कप पानी में सरसों को छान लिया था। इसे मैं मिक्स कर दूंगी और गैस को मैं मीडियम से थोड़ा सा हाई कर दूंगी। अब मैं इसमें ये जो बड़ी है इसे मैं फ्राई कर लिया था पहले ही, वो दे दूंगी। इसे भी मिक्स कर दूंगी और ये जो दूध लिया था वो भी दे दूंगी। 1 कप मैं दूध लिया था, इसको मैं मिक्स कर दूंगी। अब मैं ये जो करमल है वो दे दूंगी, इसे भी मिक्स कर दूंगी। अब मैं स्वाद अनुसार नमक दे दूंगी, इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अब मैं इसमें पानी दे दूंगी। पानी आप ग्रेवी के हिसाब से डालें, इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, इसे थोड़ा गाढ़ा बनाना है। मैं और थोड़ा पानी दे दूंगी। ये जो शुक्तो है इसका ग्रेवी थोड़ा थिक होता है, इसलिए मैं हाफ ग्लास पानी यूज़ कर रही हूँ। अब मैं इसे ढक दूंगी और ढक के इसी तरह मैं 5 मिनट तक ऐसे ही पका लूँगी। 5 मिनट हो चुकी है। अब मैं ढक्कन हटा दूंगी और इसे और एक बार मैं भून लूँगी। ये देखिए सारी सब्जी जो है वो अच्छी तरीके से पक चुकी है, आप ऐसे करके देख सकते हैं। ये देखिए। अब मैं ये जो शुगर है वो दे दूंगी और ये जो घी है वो भी दे दूंगी और इसे अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर दूंगी। इसे और नहीं पकाना है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। ये देखिए शुक्तो जो है वो रेडी हो गई है। अब मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए शुक्तो को जो ग्रेवी है वो ऐसे ही थिक होना चाहिए। इसे मैं अब सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए मेरा शुक्तो जो है वो रेडी हो चुकी है। इसे मैं अब गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसी तरह अपने घर में शुक्तो बनाइए और इसे आप प्लेन चावल या फिर रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो फ्रेंड, मेरा वीडियो सबको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप लाइक करें और इसी तरह मेरे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।